नॉर्मल कफिंग आप देखिए, जब आपने एयर इनहेल की उसके साथ कुछ पार्टिकल्स नोज में चले गए, थ्रोट में चले गए, उसको बॉडी म्यूकस में लपेट के निकालने की कोशिश करती है। जैसे आप पोल्यूशन में देखोगे हर जना हर जना कर रहा है, इसको बॉडी उस म्यूकस में लपेटती है, या तो आप उसको स्पिट आउट कर देते हो या स्वॉलो कर लेते हो एंड इट गेट्स टेकन केयर ऑफ। एबनॉर्मल कफिंग वो है जिसमें इंडिविजुअल अनकंफर्टेबल है अपने कफ से, रात में उठ के खांस रहा है, खांसने के बाद उल्टी आ रही है, या जब खांस रहा है तो बहुत सिवियर हेडेक और सोर थ्रोट वगैरह हो रहा है, वो एबनॉर्मल कॉफिंग है। वो यूजुअली इन्फेक्शन से आती है।